देखिए कैसे पकड़ने की कोशिश कर रहा है, देखिए। इसको देखिए, ये कौन सा जीव है? आप लोग कमेंट करके बताइए ये कौन सा जीव है। देखिए अभी ये जिंदा है। अभी इसको मैं ऐसे करूँगा तो पूरा ये जो है स्लीपर जो है पकड़ लेता है। देखिए देखिए कौन सा जीव है, बताइए ज़रा आप लोग। देखिए, दांत देखिए इसका, देखिए। इसको बढ़िया से दिखाते हैं हम। ये आप लोग बताइए ये किस टाइप का जीव है। अभी अभी जस्ट मैं छत पे आया हूँ तो देखा हूँ कि ये पड़ा हुआ है, लेकिन अभी ये जिंदा है। मैं दिखाता हूँ इसका। आप लोगों ने दांत नहीं देखा होगा, मैं आज इसका अब तक आपको दांत दिखाता हूँ। ये देखिए, देखिए किस टाइप का इसका दांत है। ये नाइट में ये चमड़े को पकड़ता है। ये बहुत ही, देखिए ये रात में जो है, ये रात में ही इसको दिखता है, दिन में नहीं दिखता है। दिन में अपने मान में ये चला जाता है, रात में दिखता है। रात में क्या करता है कि अगर इसके रास्ते में कोई भी आया तो ये अपने दांतों से, ये जो दो दांत आप देख रहे हैं, ये देखिए दो दांत जो आप देख रहे हैं, ये दो दांत से पकड़ के वो चमड़े को उखाड़ लेता है, उखाड़ के और भाग जाता है। देखिए इसको चमगादड़ बोलते हैं, ये चमगादड़ है। चमगादड़ का आवाज़ सुनिए आप लोग। देखिए कैसे पकड़ने की कोशिश कर रहा है, देखिए। देखिए, देखिए पकड़ लिया। बहुत ही खुगार होता है ये अलग टाइप का जीव होता है ये। आप लोग इससे बचे रहें। रात में अगर आपको दिखाई देता है तो उससे दूर चले जाएं।